800 subscribers. We put each one of you for your love and support. I just hope ki our Pixie fam continues to grow. Please watch this video till the end. Like I always say, it's very close to my heart and it'll surely help you. One thing 2020 and 2021 has taught me is the only thing that we need in our lives is good health, positivity and peace. बहुत बार हम लोग ये सोचते हैं कि जो भी हमारे साथ बुरा हो रहा है या जो भी हम बुरा करते हैं, जो भी हम गलतियां करते हैं, it's always because of people. And I think we as humans have this tendency to always put the blame on others. ये आप नहीं करते हो, मैं भी करती हूँ और हम सभी करते हैं. तो आज मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के साथ अपनी वो 10 चीज़ें शेयर करूं जो मैंने अपनी लाइफ में करनी बिल्कुल बंद कर दी है. मतलब थोड़ी थोड़ी अभी भी यू नो आई एम इम्प्रूविंग, पर स्टिल आई हैव कम रियली फार. इतने सालों की सेल्फ इम्प्रूवमेंट की अपनी इस जर्नी में आई हैव रियली लर्न्ड अ फ्यू थिंग्स एंड आई वुड लव टू शेयर इट विद यू गाइस. एंड इफ यू आर ऑल्सो समवन हु इज ऑन दैट सेम जर्नी ऑफ सेल्फ इम्प्रूवमेंट एंड सेल्फ लव, then this video is for you. I'm going to share 10 things that you need to stop doing right now which are very toxic for you and that can help you love yourself and become the best version of yourself. So without any further ado, let's get started. The first thing, stop criticizing yourself. And by yourself, I mean your body, your looks, your clothes, your job, your career, anything, your damn existence. Just stop criticizing. Instead, start complimenting yourself. Start telling yourself how beautiful you are and start praising yourself for your qualities. Comment karke batao ki what is the one thing that you love about yourself, and you don't have to limit to just one. Just keep on going and I love to read it. Number two, stop judging other people. I know it's really hard and I'll be honest, mere liye to bahut hard hai because I always sort of go with people's vibes. Main pehle hi apne dimag mein perception bana leti hu and trust me, I really want to get rid of this. I'm learning. If I can, you can do. Number three, stop worrying about everything. And by worrying, देखो I don't mean that corona में बाहर निकल जाओ बिना mask के और ये बोलो कि यार देखो पूजा ने हमें कहा था कि भाई चिंता नहीं करनी, तो अब चाहे COVID हो चाहे कुछ हो, we don't care. No, I don't mean that. What I mean is, don't worry about your past and future, because past is something that has already happened and you cannot change it. And future is something that still can't be predicted. You can always change your actions or you can align your actions with what you need from your future, but you still cannot control it. Fussing around things, ki future mein kya hoga, hum kya karenge, kya nahi karenge, it doesn't make sense. So stop for worrying about your past and your future. Live in your present and will really help you grow. Number four, this is something we all do and Instagram makes it even worse. Stop comparing your life with others. Dekho, मैं बहुत ट्राई करती हूँ. I really genuinely try कि मैं नहीं करूँ अपनी लाइफ कंपेयर. पर यार पूरा दिन अगर आप इंस्टाग्राम पे कुछ ना कुछ देखते रहोगे तो ऑब्वियसली दिल का भी टाइम जब आप गिव इन कर दोगे, और मैं भी कर देती हूँ, आई नो आप भी करोगे, बट वी कैन ऑलवेज ट्राई टू फ्लिप द स्क्रिप्ट. देखो आई गिव यू अ ट्रिक. आई कंपेयरिंग योर सेल्फ टू अदर्स, अपने बारे में जो भी अच्छी चीज़ें हैं उनके बारे में सोचो. इट विल श्योरली हेल्प यू. और अगर नहीं सोच पा रहे हो तो फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम, या अगर फॉलो नहीं भी करना चाहते हो जस्ट DM मी ऑन इंस्टाग्राम. माई हैंडल इज राइट हियर एंड आई विल गिव यू अ लॉट ऑफ थिंग्स अबाउट यू दैट यू शुड लव. नंबर फाइव, स्टॉप गेटिंग अफेक्टेड बाई रैंडम सजेशंस, नेगेटिव कॉमेंट्स. And I know it's hard when it comes from your relatives, friends or your acquaintances, but please stop feeling that way. यार आपका ना एक मोटिव होना चाहिए कि भाड़ में जाए दुनिया. By that I don't mean कि सैवेज बन के घूमो और सबको गालियाँ देते फिरो, but yeah, honestly, अगर आपको कोई चीज़ अफेक्ट कर रही है तो try and be vocal about it and tell people कि no, you're not liking that, stop it right away. And this specially comes from a place जब आपके relatives, friends या family आपको ऐसा feel कराते हैं. You should know when to tell people to stop giving you suggestions or negative comments. I know मेरे साथ ये खुद भी हो चुका है कि मुझे लोग आकर बोल देते थे मेरे खुद के relatives की हो गई है थोड़ी, पहले अच्छी लगती थी जब पतली हो गई थी या whatever, all such kind of things.
एंड ऑनेस्टली गाइज, मैं शुरू से कभी इतनी पतली मतली नहीं रही हूँ. 2016 में आई लॉस्ट अ लॉट ऑफ वेट, बट दैट वॉज अ फेज ऑफ माई लाइफ, क्योंकि उसमें मैंने बहुत सारी फैट डाइट्स, वर्कआउट्स और पता नहीं क्या क्या किया था, एंड आई कुडंट मेक दैट माई लाइफ स्टाइल एंड आई स्टिल कैन नॉट मेक इट. अभी भी यू वोंट बिलीव, मैंने 10 किलो कम किए, 10 केजीज फ्रॉम 2020 टू 2021 आई लॉस्ट 10 केजीज, और वो भी 4-5 महीनों में. एंड आई एम लाइक दैट, कम करती हूँ ज़्यादा करती हूँ, बट आई हैव ऑलवेज बीन ऑन द हेवियर साइड एंड आई एम वेरी मच हैप्पी विद इट. बट बींग अ ह्यूमन, जब मुझे कोई कॉमेंट कर अबाउट अ थिंग दैट आई ऑलरेडी नो अबाउट माई सेल्फ एंड आई हैव मेड पीस विद इट, तो यार फिर भी आप ट्रिगर होते हो एंड यू विल एक्चुअली अग्री विद मी कि आप ट्रिगर हो गए. अगर आपको पता है, अगर मुझे पता है दैट आई एम लाइक दैट एंड आई वॉन्ट टू लिव लाइक दैट एंड आई एम मेकिंग चेंजेस इन माई लाइफ दैट आर मेकिंग मी इम्प्रूव, स्टिल इफ समवन कम्स अप एंड पॉइंट्स दैट इनसिक्योरिटी ऑफ माइंड, मुझे बुरा लगेगा. तो अब इसका क्या करें? वॉट आई डिड इज मैंने उनको बोल दिया. आई मीन आई एक्चुअली थॉट कि इट्स हाई टाइम आई शुड बी वोकल अबाउट इट, बिकॉज दिस इज समथिंग विच इज अफेक्टिंग मी एंड आई डोंट वॉन्ट दैट टू हैपन टू मी एवरी टाइम आई मीट देम और एवरी टाइम आई विजिट दैट प्लेस और एवरी टाइम whatever. I thought of being vocal about it. I know बहुत hard होता है कि एकदम से आप directly किसी को नहीं बोल सकते हो, पर there are always ways. आप अपने मम्मी से के through बुलवा दो, अपने पापा के through बुलवा दो, या अगर आप इतने strong खुद हो कि आप खुद बोल सकते हो and you know disrespecting that person, तो आप खुद भी बोल दो. Like you can be honest about your feelings. You can say I don't like this. Maybe you can stop. अगर वो फिर भी नहीं रुकते हैं तो इट मीन्स दे डोंट वॉन्ट टू बी अ पार्ट ऑफ योर लाइफ, दे जस्ट वॉन्ट टू क्रिटिसाइज यू एंड इट्स हाई टाइम यू सेट अ बाउंड्री फॉर योर सेल्फ. इफ देर इज समवन हु इज जेन्युइनली फीलिंग फॉर यू एंड इज गिविंग यू अ सजेशन, देन दैट पर्सन विल ऑल्सो अंडरस्टैंड दैट यू डू नॉट वॉन्ट टू टेक दैट सजेशन राइट नाउ, यू आर नॉट इन दैट स्टेट ऑफ माइंड एंड दे विल स्टॉप गिविंग यू दैट. And if they don't, then you know what to do. If they are not ready to change their actions, you need to change yours. I know, bahut zyada ho gaya. But number 6, don't hold on to your grudges. Holding on to a grudge is never a solution. I know it feels the right thing to do, but it is helping you in no sense. It's only making things worse for you. दूसरा बंदा जैसे ग्रज लेके बैठे उसको फर्क भी नहीं पड़ेगा, और आप अपना मेंटल हेल्थ, अपना पीस, अपनी लाइफ की पॉजिटिविटी, गुड वाइब्स सब डाल दोगे कूड़े में. बेस्ट थिंग टू डू इज लेट इट गो, जैसे वो एल्सा कहती है ना, लेट इट गो लेट इट गो लेट इट गो. ठीक है गाइज, ओके हो जाते कभी कभी, पर हाँ प्लीज लेट इट गो वाले गाने को याद रखो और लेट इट गो. बट हाँ, देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन फॉरगिव एंड फॉरगेट. डोंट मेक अ फूल ऑफ योरसेल्फ अगेन. नंबर 7, एंड दिस इज फॉर ऑल दोस प्रोडक्टिव पीपल जो पूरे दिन काम में ही लगे रहते हैं, जिनको अपनी लाइफ में मजे लेने में बिल्कुल मजा नहीं आता है, तो डोंट ट्राई टू बी प्रोडक्टिव ऑल द टाइम. यू जस्ट नीड टू स्टॉप डूइंग दैट टू योरसेल्फ. कुछ ऐसा करना लाइफ में जो आपको खुशी दे, दैट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट एंड दैट इज नॉट समथिंग अनप्रोडक्टिव. तो वो करो, और इस नीड को, कॉन्स्टेंटली बिजी रहने की नीड को छोड़ दो. ये उन बच्चों के लिए नहीं है जो पढ़ाई छोड़ के बैठ जाए, क्योंकि देखो स्कूल वाले फेल अभी भी कर रहे हैं, चाहे लॉकडाउन हो चाहे कुछ भी हो, और कॉलेज वाले बैक भी लगाई देंगे. आई थिंक सो, आई डोंट नो वेयर आर एजुकेशन सिस्टम इज गोइंग राइट नाउ, बट आई थिंक सो. नंबर 8, स्टॉप एंडलेसली स्क्रोलिंग योर फोन. Instagram is a rabbit hole and so is COD, Ludo, etc. etc. ये सारी चीज़ें, एक घंटा या 15 मिनट आप चलाने बैठते हो और आपको पता नहीं लगता आपके 4-5 घंटे कहाँ गए. I know, given the circumstances, अभी ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं, but no, you can always keep a check on yourself, on your screen time and do things that are more productive. या फिर जैसे मैंने आपको एक पॉइंट पहले बताया, आराम करो बिना अपने फोन के. नंबर 9, नॉट गिविंग योरसेल्फ इनफ मी टाइम, एंड दिस वन इज माय फेवरेट. देखो, विद टाइम आई हैव रियलाइज्ड एंड यू विल टू, यू नीड टू स्टार्ट एंजॉयिंग योर ओन कंपनी एंड यू नीड टू फाइंड जॉय विद इन यू. एक बार ना अगर आप अपने साथ टाइम स्पेंड करना सीख जाओ, तो ट्रस्ट मी, आप किसी के साथ भी कभी बोर नहीं होगे. नो मैटर हाउ बोरिंग इज दैट पर्सन और हाउ बोरिंग इज दैट प्लेस, यू वॉन्ट फील बैड एंड दैट इज द मोस्ट ब्यूटिफुल थिंग अबाउट इट. लास्ट बट नॉट द लीस्ट, गिविंग सजेशंस व्हेन नॉट नीडेड. आई नो, आयरॉनिकली मुझे ये वीडियो किसी ने बनाने को नहीं बोली थी. मैं ये वीडियो बना रही हूँ एंड
इट इज आयरॉनिक कि किसी ने मुझे वीडियो बनाने को नहीं कहा था, मैं फिर भी बना रही हूँ, तो मैं भी सजेशंस दे रही हूँ, बट ये मेरा पॉइंट नहीं है. मेरा पॉइंट है कि आप तब किसी को जाके सजेशंस देने ना शुरू कर दो जब उनको नहीं चाहिए. आई मीन इट कैन बी योर फ्रेंड, योर हस्बैंड, योर बॉयफ्रेंड, योर गर्लफ्रेंड, कोई भी. क्योंकि विद टाइम आई हैव रियलाइज्ड कि कई बार ना हम अपनी एनर्जी ऐसे ही वेस्ट कर रहे होते हैं. द अदर पर्सन डज नॉट वॉन्ट टू हियर यू, दे जस्ट वॉन्ट यू टू लिसन टू देम. और आप फिर भी बोले जा रहे होते हो और इन दी एंड आप देखते हो उन्होंने आपका कुछ भी फॉलो नहीं किया, उन्होंने करी अपनी मन की, तो हुआ क्या, आपका मूड खराब होगा. क्योंकि ऑब्वियसली आपने अपना टाइम एनर्जी इन्वेस्ट करके उनको एक सॉल्यूशन देने की कोशिश करी और उन्होंने उस सॉल्यूशन को एक्सेप्ट करने के बजाय एक्नॉलेज तक नहीं किया, तो इट विल ऑब्वियसली मेक यू फील बैड एंड यू विल फील सैड. तो अपनी लाइफ से ये वाला चीज आप आराम से डिलीट कर सकते हो. डू नॉट गिव सजेशंस अननेसेसरी. जब कोई आपसे पूछे ऑब्वियसली हेल्प देम, ट्राई टू गिव द बेस्ट सॉल्यूशन यू हैव, पर सिर्फ तब जब आपसे कोई पूछे. ऐसे अननेसेसरली जब रिक्वायर्ड नहीं है तब मत बोलो. इट विल चेंज योर लाइफ फॉर गुड. इट हैज डेफिनेटली चेंज्ड माइन. आई एम स्टिल ट्राइंग बिकॉज मेरी नेचर में है कि मैं लोगों को ज्ञान देती रहती हूँ, बट आई रियली डोंट वॉन्ट टू डू दैट एनी मोर एंड आई एम ट्राइंग टू बी a better version of me and I just hope I get better with every day. So guys, that was it for today's video. I hope it helps you in some way or the other. I'm sure if you try to follow a couple of things from this video, it will definitely change your life. These are tips from my own experience, so these are not something I copied from Google. It will definitely help you in some ways. Comment and let me know if you would want to see such content more often on my channel so that I get to know if I'm going in the right direction. YouTube is still very new for me and I am so happy that I'm growing with every video. We recently hit 100 subscribers, so it is huge for me. Maine nahi socha tha ki 9-10 videos mein mere 100 subscribers ho jayenge, and I am so happy ki aap log mujhe itna sara pyar aur support de rahe ho. If ever you resonate with any of my content, please don't shy away from sharing it with your friends and family. It would mean the world to me. And yeah, if you're on this channel for the very first time, check out all my videos. Don't forget to like, share and subscribe. I make pretty awesome content on all my socials, so follow me on Instagram, Facebook, Twitter and Snapchat. And I'll see you guys in the next one. Bye.